अगर आपके पास पोको C71 या और कोई फ़ोन है तो यहाँ पे आप शटर साउंड की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। कैमरा ओपन करेंगे, जब भी आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इस टाइप से साउंड आता है। अगर आपको ये साउंड नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे, सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, फ़ोटो, वीडियो और जनरल का। यहाँ पे आपको शटर साउंड का ऑप्शन ऑन करना है। ये हमारा शटर साउंड नहीं है, ये कोई और सा टाइप है, ये शूटिंग मेथड है। जनरल पे जाना है, शटर साउंड पे क्लिक करेंगे तो और यहाँ पे आपको फ्रेश पे क्लिक कर लेना है। तो जब भी आप फ़ोटो क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप से फ़ोटो क्लिक होगी। डिस्टिंक्ट पे करेंगे तो इस टाइप से फ़ोटो क्लिक होगी। रेट्रो में करेंगे इस टाइप से, फिल्म में करेंगे इस टाइप से, फ़ोटो की तरह यहाँ पे क्लिक होगी। इस टाइप से शटर साउंड आप सेट कर सकते हैं। फ्रेश पे कर लेंगे तो ये नॉर्मल रहता है। आप देख सकते हैं जब भी हम इस ऑप्शन को ऑन करेंगे तो जैसे लगता है कि पानी की बूंद गिर रही है, इस टाइप से। बहुत सारे आपको यहाँ पे साउंड दिख जाएंगे, आपको जिसको भी अच्छा लगता है वो वाला ऑप्शन ऑन कर लेंगे यहाँ से। इस टाइप से यहाँ से आप इसकी सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई है, आपको एक और ऑप्शन दिखता है यहाँ पे, वॉल्यूम बटन फंक्शन। यहाँ से भी आप इसको शटर को क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप वॉल्यूम बटन क्लिक करेंगे तो आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाएगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।